Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Relax. Good. Now turn on this side. This side. Breathe in, breathe out. Relax. Breathe in, breathe out. Relax. In, breathe out. Relax. Breathe in, breathe out. तो कैसा फील करना है अभी चंदन जी, आप बताइए। बेटर फील कर रहा हूँ मैं। जब आप आए थे तो कैसा फील हो रहा था आपको बैक में, और अभी कैसा है? जब मैं आया था तो मेरे बैक स्टफ थी। अब मूवमेंट करके देखिए जरा, कैसा फील कर रहे हैं पहले से? अब तो बढ़िया मूवमेंट हो रही है। पहले दिक्कत हो रही थी, पेन हो रहा था हल्का हल्का। अच्छा, अब वो नहीं है। अभी रिलैक्सिंग लग रहा है अब थोड़ा। बढ़िया लग रहा है। चलिए।